चातक ही एक ऐसा पक्षी है जो बारिश के पानी के अलावा और कोई पानी नहीं पीता, भले ही उसकी प्यास से मृत्यु क्यों ना हो जाए। फैक्ट नंबर 2, कठफोड़वा पक्षी सर्दियों के लिए एक सूखा पेड़ खोजकर उसे ओक का फल फीड करने के लिए उसी के आकार का छेद बनाता है। प्रत्येक छेद बहुत सोच समझ के बनाता है, फल ढीला रह जाएगा और दूसरी चिड़िया आसानी से उसे चुरा लेंगी, और अगर छेद छोटा होगा तो फल टूट फूट कर नष्ट हो जाता है। यह पक्षी के एक सूखे पेड़ के तने में 50,000 तक छेद कर सकते हैं। वो खाकर कठफोड़ा पक्षी सर्दियों के लिए आराम से गुजार लेते हैं।